नमस्कार दोस्तों। आइए मैं अगले वीडियो दूसरा मैं बोले थे अगले वाला वीडियो में मैं दूसरा भी दिखाएंगे आपको औषधि के बारे में। तब मैं औषधि को दिखाएंगे, लेकिन उससे पहले आप लोग से सभी दोस्तों से निवेदन है, मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नीचे जो लाल बटन होगा उस पर क्लिक कर दीजिएगा, दबा दीजिएगा, और घंटी का जो निशान आएगा उस पर भी दबा दीजिएगा, क्योंकि मैं दूसरा वीडियो बनाए तो आप लोग के पास पहुंच जाए, आप लोग को भी मालूम हो जाए कि हाँ क्या क्या दवा है। मैं खुद यूज किया हूँ, वही दवा आप लोग को बता रहा हूँ। खुद मेरे को हुआ था तो मैं यूज किया हूँ, उसको बताया हूँ। ताइए आप लोग को औषधि के एरिया में लेके चलते हैं और अपने दोस्त और अपने साथियों में निवेदन करके आप लोग से मैं करता हूँ कि आप लोग मेरे वीडियो को थोड़ा लाइक और शेयर जरूर करेंगे। आइए आप लोग को दिखा रहा हूँ औषधि। कैमरा वाले भाई थोड़ा झूम कीजिएगा और दिखाइएगा। देखिए ये जो है तुलसी का झाड़ है, गौर से देख लीजिए। ये हम लोग तुलसी माँ का बोलते हैं, तुलसी माँ का पूजा भी करते हैं। ये तुलसी का झाड़ है, तो इसमें क्या करना है हमको, ऐसा ये जो तुलसी का पान है इसमें से ऐसा क्या करना है, ऐसा पान को निकाल लेना है, ऐसा पान को निकाल लेना है ऐसा करके, और इसको इतना हो जाएगा एक मुट्ठी तो निकाल लेना है। और उसको क्या करना है तो आप लोग को पूरा अच्छे से मैं बता रहा हूँ। ऐसा निकाल लेना है और ऐसा स्टील का गिलास होना चाहिए, उसमें एक गिलास पानी रख लीजिएगा और रख कर इसको क्या कीजिएगा, कोई आपके घर में पतीला होगा चाहे कोई बर्तन है, अच्छा बर्तन होना चाहिए, उसमें सब्जी नहीं बना हो वो होना चाहिए, और एक गिलास पानी इसको गर्म करना है, बॉयल करना है। और बॉयल करके इसको क्या करना है, थोड़ा सा इसमें इतना बचना चाहिए पानी, एक गिलास से इस गिलास तक, इससे भी कम रहेगा तो चलेगा, थोड़ा सा बचेगा उसको। तो ये तो नहीं बताए हैं आपको से क्या चीज़ में काम आएगा। तो किसी के बहुत ज़्यादा खांसी हो गया है, उसको दम नहीं धरा रहा है, तो उसमें 3 टाइम इसको ऐसा करके यूज करना है। और चाय जैसा पीते हैं वैसा पीना है, तो 2-4 दिन में आपको खांसी सही जगह पे आ जाएगा, खांसी भी ठीक हो जाएगा। तो आप लोग को ये तो तुलसी के बारे में मालूम है, ये है, आप लोग को जानते हैं कि तुलसी क्या होता है। तो ये बहुत आयुर्वेदिक दवा है, खुद हम यूज किए थे। अभी भी मेरे को थोड़ा मोड़ा खांसी है लेकिन फिर यूज कर रहे हैं। तो 2-4 दिन हुआ था मेरे को, 2-4 दिन यूज किए हैं, बहुत अच्छा दवा है। और लाइक और शेयर कीजिएगा। धन्यवाद, नमस्कार। फिर अगले वीडियो में आपको दिखाएंगे।